السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گزشتہ آیات میں یامن الرسول کی کچھ آیتیں ہو چکی اور کچھ باقی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتداء ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کسی بھی شخص کو اس کی تکلیف اور اس کی طاقت سے زیادہ مکلف نہیں بناتا, جتنی اس میں طاقت ہو اتنا ہی بندے کو مکلف بنایا جاتا ہے. تو بندہ ہر ایک بندہ الگ ہوتا ہے, مختلف ہوتا ہے. ویسے سارے مسلمان جو بھی صحیح سلامت مسلمان ہیں کم سے کم پانچ وقت نماز پڑھنے کی طاقت تو رکھتے ہیں. تو اب پانچ وقت کی نماز کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ بڑا بھاری ہے, ہماری طاقت سے باہر کی چیز ہے. نہیں, ہمیں کہیں باہر جانا ہو تو ہم چار بجے میں اٹھ سکتے ہیں, کوئن پکڑ سکتے ہیں, لیکن فجر کی نماز کے لیے ہم چھ بجے بھی نہیں اٹھ سکتے. تو یہ ہماری طاقت سے باہر کی بات نہیں ہے, طاقت میں لیکن ہم سے نہیں, ہم نہیں کرتے. اسی طرح سے ہم ماہ رمضان کے روزے رکھتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری باڈی کو ایسا بنایا ہے کہ ہم بھوکے پیاسے رہے. ویسے تو اب تو میڈیکل سائنس نے بھی یہ بات پروو کی ہے کہ بندے کو جو ہے نا پورے سال میں بارہ مہینے میں کم سے کم اسے دو مہینہ, یا پھر اس نے چالیس پینتالیس دن کا ایک آئیڈیا دیا کہ چالیس سے پینتالیس دن بندے کو پورے ایک سال میں پورا بھوکا یعنی دن گزارنا چاہیے, بھوکا رہنا چاہیے. تو اس کا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ جو کینسر کے خلیات ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں, ان کو غذا نہیں ملتی. کینسر کے جو خلیات ہیں ہم ان کو ہم اپنے یعنی غذا کھانا پینا ٹھونستے رہتے ہیں, وہ موٹے تازے ہوتے جاتے ہیں, کینسر بڑھتا ہی جاتا ہے بڑھتا ہی جاتا ہے. لیکن اگر انہیں ہمیں کمزور کرنا ہو تو ہماری باڈی کو بھوکا پیاسا رکھنا پڑے گا, تو پھر ان کے خلیات کمزور ہوں گے. اور اس صرف کینسر کے نہیں بلکہ ہماری باڈی میں جتنے بھی یعنی کہ ایسے خلیات ہیں جو ایکسٹرا پیدا ہو جاتے ہیں, زائد ہوتے ہیں, جن کی ہماری باڈی کو ضرورت نہیں لیکن اندر پیدا ہو گئے, تو ہم جب یعنی کہ روزہ رکھیں گے تو پھر وہ سارے کے سارے جو ہے ڈیٹ ہونا شروع ہو جائیں گے, ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. تو روزوں کا یہ فائدہ ہے. تو سال میں ڈاکٹر تو آج کل کے ڈاکٹر چالیس پینتالیس دن کہتے ہیں, اللہ نے پہلے ہی سے تیس انتیس سے تیس دن ہمیں سال میں بھوکا رکھوا لیا ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اب پرانے زمانے کے روزے دیکھیں اور ہمارے زمانے کے روزے دیکھیں, بڑا فرق ہے. فرق کیا ہے کہ پرانے زمانے میں بھی روزے رکھے جاتے تھے تو افطاری جو ایک کھجور اور پانی پر ہوا کرتی تھی, کھجور اور پانی کھائے افطاری ہو گئی, اس کے بعد نماز ادا کر لی, اس کے بعد گئے کھانا کھایا, یعنی کہ اب روٹی یا جو بھی سالن بنا وہ کھایا, ہو گیا بات ختم ہوئی. ہاں یہ تھی ان کی افطاری اور رات کا یعنی رمضان کا معمول. پھر صبح سحری میں اٹھ کر تھوڑا بہت یعنی انہوں نے کھا لیا تو کھا لیا ورنہ خیر ہے, تو صبح سحری کرتے تھوڑا بہت اس میں کھاتے دودھ وغیرہ پینا اور پورا دن پھر بھوکے رہتے. آج کل ہمارا حال یہ ہے کہ ہم روزے رکھتے ہیں تو پھر افطاری میں جو دباتے ہیں ہے نا, وہ جو پورے دن کی ہم نے محنت کی تھی اس پر سب پر پانی پھرا دیا جاتا ہے, پھر تو جو آیا وہ کھا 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 کرتے ہیں. بالکل ہم یہ یعنی سوچتے ہی نہیں کہ اس کا ہماری باڈی پر کیا نقصان ہوگا, ہماری باڈی اسے برداشت کر سکے گی نہیں کر سکے گی, نہیں وہ ہم نہیں سوچتے, بس ہم ڈالتے جاتے. تو یعنی کہ اوور ہو جاتا ہے, تو تھوڑا سا ہم لیمٹ میں رہیں کہ پورا دن اگر بھوکے رہیں تو پھر اب باڈی اس لیول پر آئی بیلنس میں آئی ہے, اور اتنا زیادہ کھا لو کہ پھر اوور لیمٹ ہو جائے ہے نا, تو یہ باڈی کے لیے بھی نقصان دہ ہیں. اور روزے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ افطاری میں برابر سے کھایا جائے, نہیں, مقصد یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اپنی ہمت بڑھا کر تھوڑا سا بھوکوں کی طرح رہیں, بھوکا رہنا سیکھیں, تاکہ کبھی بائی چانس اگر ایسے حالات آپ پر آ جائیں, یا تو کبھی فقیری آ سکتی ہے محتاجی آ سکتی ہے تو یہ حالات آ سکتے ہیں, کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ جنگ کے حالات ہو جائیں, کبھی قحط سالی پڑ جائیں ہے نا. آپ 1960 کے واقعات جو میرے والد اور والدہ بتاتے ہیں تو یعنی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ انہوں نے کیسے دن گزارے. بھروچ کے علاقوں میں یعنی قحط سالی پڑی تھی, مسلسل 10 سال تک بارش نہیں گری تھی, مسلسل 10 سال بارش نہیں گری. تو ظاہر سی بات ہے پھر پانی کہاں سے آنا ہے, کھیتی کہاں سے ہونی ہے, کچھ بھی نہیں.
तो अब ये कह सकते, और उसी ज़माने में वहाँ से बहुत से लोग जो है हिजरत करके सूरत आ गए, आज तक उनकी नस्लें सूरत में बसी हुई है। लेकिन ये कि उस वक्त जो लोग गांव में थे, मेरी वालदा छोटी थी, वाली साहब तो खैर रौना ही यूपी में पढ़ने गए हुए थे, तो वो वहाँ थे, उन्हें पता नहीं था। लेकिन जब लौट कर आए तो हालात देखे, तो मेरी वालदा बताती है कि हम यानी ये काम करते कि भाई पानी चाहिए, तो यानी कि कीचड़ जैसा पानी होता तो उसे हम भर लेते, यानी सारे गांव ही वाले टूट पड़ते थे, थोड़ा थोड़ा सब ले लेते थे और फिर उसे नितारते थे, यानी कि पानी तो है थोड़ा सा पानी लेकिन कीचड़ वाला है, फिर उसे नितारा तो पूरा दिन रहने दिया तो नितर नितर कर जो है वो नीचे यानी मिट्टी जो है वो नीचे बैठ गई, तो अब ऊपर जो गदला सा पानी, अब भी साफ पानी तो नहीं है, मिट्टी वाला गदला सा पानी है क्या, तो वो पिया करते थे। यही हाल खाने में भी था, खाने पीने को मैसर नहीं था, लोगों ने बर्तन बेच दिए खाने पीने के लिए, बर्तन बेच कर अनाज यानी लिया और घर की सारी चीज़ें बेची। 10 साल तक कहर साली का ज़माना गुजरा, ये 1960 के बाद की बात है, 1965 के करीब। और फिर उसके बाद वाली साहब बताते, जब मैं रौना ही से आया, यानी दरमियान में आया था कि चलो छुट्टी है घर जाकर आता हूँ, तो 2-3 साल के बाद आ रहे थे, वहीं पर रहते थे, तो वहाँ से जब वापस आए देखा कि घर में ताला यानी बंद है, सोचा चलो पीछे से देखता हूँ, तो पीछे से आए तो यानी सारा पूरा घर में सन्नाटा, सब बंद पड़ा हुआ है, गांव में भी सन्नाटा छाया, कोई इधर आता जाता कोई नज़र नहीं आ रहा है। भाई पूछा भाई क्या है, यानी किसी बाजू वालों ने पड़ोस वालों ने कोई मौजूद था उसने बताया भाई तुम्हारे घर वाले तो गए हुए हैं। कहाँ गए हुए हैं? क्या वो तालाब पर? तो कहा तालाब क्यों? कहा तालाब में खुदाई हो रही ना तो सब वहाँ गए हैं। तो वालिद साहब कहते मैं सोच रहा था भाई तालाब खुद रहा है उसमें इतनी क्या यानी ताज्जुब की बात है, ये कोई नवाई की बात तो नहीं है कि सब देखने पूरा घर वहाँ पहुँच गया। कहते मैं गया कि चलो ठीक है वहीं जाकर मुलाकात करता हूँ। वहाँ जब पहुँचा तो देखा कि वो सब खुदाई में लगे हुए थे, खुदाई काम में लगे हुए थे, है ना। वाली साहब ने सोचा कि भाई देखने गए तो भाई इतनी तो यानी क्या ताज्जुब की बात है, तालाब खुद रहा है खोदते हैं ठीक है, ये देखने की चीज़ तो नहीं है कि लोग पहुंच जाए पूरा गांव पहुंच जाए देखने के लिए। लेकिन जब गए तो देखा सारे लोग तालाब खोदने में लगे थे ताकि यहाँ खुदाई हो तो उससे जो भी मजदूरी हासिल हो तो कुछ खाने पीने का इंतज़ाम हो सके। तो ऐसे हालात भी यानी कि आए हैं इस तरह के, तो हम पर भी हो सकता है ना, कभी हम पर भी कहर साली का कभी ऐसा दौर आ सकता है, कभी हम पर मोहताजी आ सकता है। अल्लाह इन तमाम चीज़ों से हमें महफूज रखे, अल्लाह हम सबको महफूज रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, ना हमें बीमारियों में मुबतला फरमाए, ना आफतों में मुबतला फरमाए, ना ही अल्लाह तबारक व तआला हमें कहर साली में मुबतला फरमाए। ये न मोहताजी किसी का मोहताज न बनाए, अल्लाह अपना मोहताज रखे किसी का मोहताज न बनाए। लेकिन अगर किसी पर ऐसे अय्याम आए तो ये रोज़ा हमें ज़िंदगी जीने का तरीका सिखाता है, ज़िंदगी जीने का। कभी पूरा दिन भी भूखा रहना पड़ सकता है, अरे आप मालदार ही हैं लेकिन किसी और शहर गए और आपको खाने पीने के लिए कुछ नहीं मिला, लॉकडाउन हुआ था तो कभी ऐसे भी अय्याम कुछ लोगों के ऐसे भी तो गुजरे हैं ना कि दिन भर कुछ नहीं मिला है, फिर शाम में खाना बनाकर बांटने वालों ने बांटा, एक पैकेट मिल गया तो उसी में से घर वालों ने थोड़ा थोड़ा खा लिया, ऐसा भी तो हुआ कुछ लोगों के साथ ही सही हुआ। तो कम से कम ऐसे लोग हम अगर रोज़े रखते हैं तो हमें एक हिम्मत मिलती है कि नहीं हम रह सकते हैं। जंग के हालात होते हैं, अब तो नहीं है लेकिन वैसे हो सकती है, World War I हुआ, II हुआ, तो उन हालात में भी हमें भूखा रहने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। बहरहाल तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी बॉडी को भी ऐसा बनाया है कि हम एक महीना माह रमज़ान का भूखा रह सकते हैं और ये हमारे लिए फ़ायदे की चीज़ है, तो ये हमारी बॉडी से हमारी ताकत से बाहर की चीज़ नहीं है। पूरे साल में एक महीने के रोज़े रखना ये हमारी ताकत से बाहर की चीज़ नहीं है। उसके अलावा जितने भी अहकाम है, ज़कात में देख लें तो 2.5% है, सिर्फ 2.5%। तो ये 2.5% आपने अल्लाह ने पहले ही से मालदारों के माल में गरीबों का हक रखा हुआ है, मालदारों के माल में गरीबों फ़कीरों का हक रखा हुआ है कि मैं तुम्हें दे रहा हूँ तुमको देना है। भाई तो अल्लाह तू डायरेक्ट दे देता, हमको बीच में काय खुले आया, ये हमको क्यों है, यानी डायरेक्ट तू ही दे देता ना, तूने हमारे माल में क्यों रखा, डायरेक्ट उनको दे देता। रब फरमाता है कि जैसे मैं करीम हूँ, मैं रहीम हूँ, मैं रहम और करम फरमाता हूँ, मैं लतीफ़ हूँ, बड़ी मेहरबानियाँ फरमाता हूँ, तो है मेरे बंदे तू भी तो ये औसाफ आजमा कर देख, तू भी तो अपने आप में ये सिफतें पैदा कर
कि मैं देख मैं कैसा हूँ, मैं यानी कि जैसे नालायकों को भी मैं दे देता हूँ, जो नाकारा है उन्हें भी देता हूँ, जो मानते हैं न मानते सबको देता हूँ, तो कम से कम तू गरीबों को, मैं तुझे नहीं कहता कि दूसरों को जाकर दे, अपने मुसलमान भाई जो गरीब हैं उन्हें तो ज़रा सा दे कर देख, तो फिर तेरा दिल थोड़ा, तेरे दिल में रहम पैदा होगा उन्हें देखकर। तू यानी कि एक महसूस कर, इनका दर्द महसूस कर और इनकी मुआयना यानी कि मुआवनत कर, मदद कर, तेरे अंदर मदद का जज्बा पैदा होगा। मैं सारी कायनात की मदद करता हूँ तो अपने मुसलमान भाई की मदद करने वाला बन जा, मैं सबको देता हूँ तो अपने मुसलमान भाई को देने वाला बन जा। हाँ, तो ये यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जितने भी अहकाम हम पर यानी कि फ़र्ज़ फरमाए वो तमाम अहकाम ऐसे हैं जो हम कर सकते हैं। आगे अल्लाह ताला इन आयात में फरमाता है जहाँ से हमारी तफसीर बाकी थी कि रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लदीन मिन क़ब्लिना, ए हमारे रब तू हम पर ऐसा बोझ मत डाल, वला तहमिल अलैना हम पर ऐसा मत डाल बोझ, इसरन बोझ मत डाल जो हमारी ताकत से बाहर हो, जो हमारी बर्दाश्त से बाहर हो। कमा हमलतहु अलल लदीन मिन क़ब्लिना, जैसा कि तुमने हमसे अगलों पर डाला था, हमसे अगलों पर जैसा तूने डाला था वैसा बोझ मत डाल। ये बोझ कैसा है, ये भारी भरकम चीज़ जो है वो क्या है, अगली उम्मतों के हालात आप देखें, ये नापाक हो जाते थे यानी कपड़े पर नापाकी लगी, हमारा हाल क्या है, नापाक हुए कपड़े तो हम धो देते हैं, कपड़ा पाक हो गया, उनके लिए हुक्म ये था कपड़ा नापाक हुआ उतना काट दो, अब वो धोकर भी पाक नहीं हो सकता और किसी हाल में पाक नहीं हो सकता, उतना हिस्सा काट कर फेंक दो। बास किताबों में तो लिखा है वल्लाहु आलम, लेकिन अक्सर किताबों में तफसीरों में ये भी लिखा मिलता है कि चमड़ी भी काट देनी पड़ती थी, नापाक हो तो चमड़ी भी काटनी पड़ती थी, जहाँ अगर गंदगी नापाकी लग गई वो चमड़ी निकाल दो, वो धोने से पाक नहीं होगी। अल्लाह ने हम पर रहम फरमाया कि धोकर पाक हो जाती है। लेकिन बहरहाल अगर चमड़ी को हटा दें, वो बाज़ लोगों ने बयान किया, लेकिन अगर उसे हटा दें, ये सब ने यानी सबके नज़दीक ये मुत्तफ़िक़ है कि भाई कपड़े पाक करने का तरीका उनके यहाँ ये था कि उतना हिस्सा काट दो, तो हमारे यहाँ तो कपड़े काटने नहीं पड़ते हैं, हम तो धोते हैं तो पाक हो जाते हैं, लेकिन हमको तो ये भी भारी पड़ता है, ये भी भारी पड़ता है। क्या भारी पड़ता है कि यहाँ उसे रगड़ कर तीन मर्तबा धोना और उसे निचोड़ना, ये बड़ा तीन बार करना भारी मसला है। हमारे लिए तो वॉशिंग मशीन में डालो और पाक हो जाए। मेरे यानी मसला याद आया तो मैं आपको बताऊं कि नापाक कपड़ों यानी आपके 10 कपड़े जो है पाक है, एक कपड़ा नापाक है, आपने 11 कपड़े डाल दिए वॉशिंग मशीन में, आपके 11 के 11 कपड़े नापाक, सब नापाक। और फिर वॉशिंग मशीन का सिस्टम ये होता है कि आपने कपड़े डाले, सर्फ एक बॉक्स में डाल दिया और अब उसमें पानी आ रहा है, पानी जमा होगा, पहले पानी जमा होगा, तो अब आप ये देखें कि जैसे ही पानी ये यहाँ से नल से आया, पानी चाहे इधर से आए चाहे इधर से आए, कहीं से भी पानी आए, जब आया तो नापाक यानी कपड़ा अंदर है, जब पानी भर गया तो सारा पानी उस नापाक कपड़े की वजह से नापाक हुआ, और जब सारा पानी नापाक हो गया तो सारे कपड़े भी नापाक हो गए, सारे कपड़े नापाक हो गए। ठीक है, अब ये घूम आ रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, उठा पटक कर रहा है, फिर उसके बाद एक मौका वो आता है कि सारा पानी निकल गया, इधर पानी रुका हुआ है, इधर से सारा पानी निकल गया। ठीक है, अब फिर मशीन उस सिस्टम पर आता है कि वापस पानी ले रहा है, पानी ले रहा है, या हम ऊपर से नल चालू करें चाहे नीचे से करें जहाँ से भी, लेकिन पानी ले रहा है, अब फिर पानी भर रहा है, तो जाहिर सी बात ये तो 11 के 11 नापाक थे ना, अब फिर पानी आया तो फिर नापाक कपड़ों से मिला, तो सारा पानी फिर नापाक हो गया, तो पानी भी नापाक कपड़े भी नापाक, फिर उसने उसे घुमाया फिराया, फिर एक मरतबा में पानी निकाल दिया। ठीक है, हाँ, तो अब जब पानी निकल रहा था, नल रुका हुआ था, पानी ले नहीं रहा है मशीन, लेकिन निकाल रहा है, फिर वापस क्या हुआ, तीसरी बार भी अगर उसे अगर वो घुमाता है तो ऐसे ही घुमाएगा, फिर पानी आया, फिर 11 कपड़े नापाक थे, पानी गिरा 11 नापाक कपड़ों को लगकर फिर नापाक हो गया पानी, तो आपने तीन मर्तबा वो घुमा दिया, फिर सूख गए, लेकिन निकाले तो नापाक के नापाक ही है, कपड़े पाक नहीं हुए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि पहले उस एक कपड़े को आप पाक करें, उस एक कपड़े को पूरा धोने की ज़रूरत नहीं है, अगर औरतों को बड़ी सुस्ती आती है पूरा कपड़ा, तो जहाँ नापाकी लगी हुई है उतना हिस्सा वो पहले धो लें, अलग से धो लें, डायरेक्ट मशीन में ना डालें, उतना हिस्सा यानी कि उसने कपड़े का हिस्सा पकड़ा और उतना हिस्सा पकड़ कर उसे अच्छे से धो डाला तीन मरतबा यानी निचोड़ लिया, अब ये धो लिया पानी से ही सही धो लिया, अब उसके बाद फिर वो मशीन में डाल दें, अब कोई मसला नहीं है, अब कोई मसला नहीं है। या फिर एक तरीका ये भी है कि नल चालू करें,
नल चालू हो और उसके नीचे आप अपना कपड़ा रख दें कि एक तरफ से पानी कपड़े पर गिरे और एक तरफ से पानी निकलता जाए, एक तरफ से कपड़े पर गिरे और दूसरी तरफ से पानी निकलता जाए। तो फिर इस तरह यानी कि इतनी देर गिरे पानी उसके ऊपर कि हमें लगे कि आप सब साफ़ हो गया होगा, पाक हो गया होगा, तो फिर ये कपड़ा पाक है ना। ये तरीका है पाक करने का। तो वॉशिंग मशीन में अगर ऐसे ही डाल देते हैं तब तो फिर सारे कपड़े नापाक होते हैं, और उन्हीं में अगर नमाज़ पढ़ेंगे तो फिर नमाज़ की बरकतें हासिल नहीं होगी। नमाज़ होगी नहीं तो नमाज़ की बरकतें क्या हासिल होगी, फिर घर में कैसे बरकतें आएगी, रिस्क में कैसे बरकतें आएंगी। तो इनका यानी इन चीज़ों का हमें ख्याल रखने की ज़रूरत है। तो रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन, ए हमारे रब हम पर वो बोझ मत डाल जैसा कि तूने अगलों पर डाला था। अच्छा, ये तो एक बात मैंने आपको बताया। दूसरा ये कि उन पर 40% ज़कात थी, 2.5% है उन पर 40%, यानी 100 रुपया कमाओ 40 रुपया जकात, 100 कमाओ तो 40 जकात में, हम 2.5 रुपया 100 पर 2.5 देते हैं, वो 40 देते थे। इसी तरह से उनके लिए यानी कि जब अगर कोई बंदा कोई गुनाह का काम करता, रात में गुनाह किया, तो सुबह दरवाजे पर वो गुनाह लिखा हुआ होता था कि इस बंदे ने रात में ये गुनाह किया है, दरवाजे पर ऑटोमेटिक लिखा जाता था, लिख जाता था। जब लोग सुबह उठते देखते, हाँ इस बंदे के घर पर ये गुनाह लिखा हुआ है। इसके आज तो हाँ हम तो इससे महफूज हैं, अल्लाह ने हम पर वो बोझ नहीं डाला, हमें रुस्वा नहीं फरमाया, हमें छुपाए रखा है, वो सतरुल उयूब हमें छुपा दिया है। अब आपके जहन में एक बात आ सकती है, उन पर क्यों इतना डाल दिया था बोझ, हम पर नहीं तो उन पर क्यों? बड़े सरकश थे, बड़े सरकश थे, उनको मौके दिए जाते थे, वो खुद ही कहते हैं ना अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, उनका हाल ऐसा ही था, वो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते थे। उनको जो कहा जाता ऐसा मत करना, वो काम पहले करते थे, वो काम पहले करते। इनसे कहा, आपने पढ़ा है सूरह बकरा की यानी कि तफसीर में आपने इब्तिदान पढ़ा था, इनसे कहा गया कि सनीचर को शिकार मत करना। जब इनको यानी ये कहा गया कि सनीचर को शिकार नहीं करना, तो इन्होंने क्या किया, यानी सनीचर इनके यहाँ, जैसे हमारे यहाँ जुमा है वैसे उनके यहाँ सनीचर, तो सनीचर के दिन शिकार नहीं करना, तो इन्होंने क्या किया, सनीचर को जाकर गड्ढे खोदते, यानी तालाब या वो समंदर है तो वहाँ यहाँ गड्ढे खोद दिए किनारे पर और एक नाली बना दी समंदर तक। तो अब पानी जब मौजे मारता हुआ आता तो वो पानी नाली के ज़रिए से गड्ढे में आता, तो उसमें साथ में मछलियाँ भी आ जाती और मछलियाँ यहाँ आकर जो है जमा हो जाती, तो पूरा सनीचर का दिन जो है मछलियाँ आकर जमा होती रहती, इतवार को जाकर निकाल कर ले आते। कहते हमने सनीचर को शिकार नहीं किया, हमने तो इतवार को शिकार किया। अल्लाह ताला ने इस वजह से उन्हें यानी कि उन पर अजाब नाजिल हुआ, उन्हें बंदर बना दिया गया, उन्हें बंदर बना दिया गया इस अमल की वजह से। तो इन्हें मना किया गया, इन्हें कहा गया कि यानी कि ठीक है चलो हमने तुम्हें माफ़ किया, हमने तुम्हें माफ़ किया। यानी पहली माफ़ी तो ये कि इन्होंने जो है बुत की पूजा यानी बछड़ा बनाकर उसकी पूजा शुरू कर दी थी, तो वहाँ माफ़ी दी अल्लाह तबारक व तआला ने। लेकिन माफ़ी का तरीका ये हुआ, देखे ये सख्ती देखे, माफ़ी का ये तरीका हुआ कि जो बुत परस्ती से बचे हुए हैं वो जो मुब्तला हुए थे उन्हें कत्ल करें। यानी कि एक बाप है जिसका बेटा बछड़े की इबादत में लग गया था, बाप बच गया था, तो बाप बेटे को कत्ल करे। दो भाई है, एक बचा था, एक ने बछड़े की यानी पूजा की थी, तो ये भाई उस भाई का कत्ल करे। तो इस तरह यानी कत्ल आम किया गया, यानी 70,000 से ज़्यादा लोगों को एक ही दिन में कत्ल कर दिया गया। ये यानी इन्हें सज़ा दी गई। आजकल हमें ये सज़ा नहीं मिलती है, तो हम पर ये भी यानी कि आसानी है। अच्छा, फिर दूसरी मरतबा अल्लाह तबारक व तआला इन पर क्या नाम है तौरात नाज़िल हुई कि भाई अब इसे मानो, इसके अहकामात मानो, तो फिर इन्होंने इनकार कर दिया कि हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अच्छा ये कहने लगे कि हम अल्लाह को तभी मानेंगे जब अपनी आँखों से देख लेंगे, तभी मानेंगे। तो हज़रत मूसा इन्हें ले गए तो यानी कि वहाँ पर कोहे तूर के पास, और फिर उन्होंने यानी कि हज़रत मूसा ने रब से अर्ज़ किया, तो रब ने एक तजल्ली नाज़िल फरमाई, हज़रत मूसा बेहोश हो गए, ये सब मर गए, ये जो पहाड़ के नीचे खड़े थे सब मर गए, हज़रत मूसा बेहोश हुए और ये सब मर गए। अब जब मर गए फिर अल्लाह ने दोबारा ज़िंदा किया, दोबारा ज़िंदा किया, माफ़ कर दिया, चलो ठीक है तुमको माफ़ किया, अब यानी कि तुम दोबारा ज़िंदा किए जाते हो, सुधर जाना, ठीक है। लेकिन फिर अब मैदान तीह में है, खाना मांगा कि भूख लगी प्यास लगी, तो अल्लाह ने आसमान से दस्तरखान नाजिल किया है ना, और तो अब यानी कंटाल गए, नहीं हमको तो ये सब नहीं। ये सूरह बकरा की पूरी तफसीर का खुलासा है, क्या नहीं हमको तो यानी हम कंटाल गए, रोज़ एक एक खाना, एक ही खाना, एक ही खाना, रोज़ सुबह शाम बस एक ही खाना, हमको ये नहीं, हमको तो यानी कि दाल चाहिए, हमको मसूर
चाहिए, हमको प्याज चाहिए, लहसुन चाहिए, ज़मीन से उगने वाली चीज़ें हमको तो चाहिए। मिम्मा तुंबितुल अर्दु मिम बक़लिहा व क़िथ्फ़ाइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा, ये सारी चीज़ें चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया ठीक है, तो फिर वो शहर में चले जाओ, फलां शहर में चले जाओ, वहाँ जाओ तुमको ये सब मिल जाएगा। लेकिन रब ने फरमाया कि जाओ ना तो ऐसे झुक कर जाना, उसके गेट शहर में एंट्री करो तो ऐसे झुक कर तुम्हें जाना है, और ये कहते हुए हित्ततुन हित्ततुन अल्लाह माफ़ कर दे अल्लाह माफ़ कर दे, ये कहते हुए जाना है। तो अब ये जब वहाँ पहुँचे तो कैसे दाखिल हुए, कहते उसके गेट में यूँ झुकने के बजाय उन्होंने पहले पैर डाले और सुरीन से ऐसे घिसटते हुए अंदर दाखिल हुए, लेकिन झुके नहीं। और हित्ता के बजाय हिंता हिंता या जो भी कहना था, यानी गेहूँ गेहूँ, हिंता अरबी में कहते गेहूं को, तो हित्ता कहना था, उसको बदल डाला चेंज कर डाला। अल्लाह ने फरमाया कि फिर इन पर अजाब, तो इन्होंने यानी बहुत सी नाफरमानियाँ कि जो इनसे कहा जाता उसका बरक्स करते, तो इन्होंने यानी अपने आप पर अहकामात को सख्त करवाया था, इन पर सख्त अहकाम होते गए। अल्लाह ने कुछ इन पर हराम नहीं फरमाया था, इन्होंने खुद ही हराम कर लिया। जानवरों की चर्बी कहते ये तो हम पर हराम है, ऊँट का गोश्त कहते ये तो हम पर हराम है, अल्लाह ने हराम नहीं किया, इन्होंने खुद पर हराम कर लिया कि ऊँट का गोश्त खाना हराम। तो कहते जब उन्होंने हराम किया तो अल्लाह ने भी हुक्म नाजिल कर दिया भाई तुम्हारे लिए हराम, ऊँट का गोश्त खाना हराम। तो ये यानी कि खुद अपने आप पर सख्तियाँ करते गए, अल्लाह ने भी सख्तियाँ बढ़ा दी। जैसा कि आपने देखा रब ने फरमाया ए मूसा इनसे कहो कि कुर्बानी करो, गाय की कुर्बानी करो। सीधी सी नॉर्मल सी बात थी, गाय लानी है कुर्बानी करनी है, बस इतना करना था। पूछते हैं कि ए मूसा ये पूछो ना कि वो गाय कैसी होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। तो अल्लाह ने फरमाया बहुत बूढ़ी भी ना हो, बिल्कुल बच्ची भी ना हो, नौजवान हो, ऐसी होनी चाहिए। ए मूसा ये पूछो, अब ये इतना ले आते क्या नहीं, ए मूसा ये पूछो ना कि रंग कैसा हो। अल्लाह ने फरमा कि फिर वो लाल होनी चाहिए, जर्द रंग की, पीले रंग की, जर्द रंग की होनी चाहिए, हाँ, कि जिसे देखकर दिल उसकी तरफ खींचा चला जाए। अभी भी इतने पर वो रुके नहीं, ए मूसा अभी भी थोड़ा सा शक हो रहा है कि कैसी होनी चाहिए, ज़रा वापस पूछो ना कि कैसी हो। अल्लाह ने फरमा कि कभी उसने खेत में काम ना किया हो, न कभी उसने बोझ उठाया हो, ऐसी गाय होनी चाहिए। और ये सारे औसाफ वाली गाय ढूंढी तो कितने में मिली, नॉर्मल सी गाय सस्ते में मिल जाती, ये गाय इनको इतने जितना गाय का वजन था उतना सोना देकर ये गाय खरीदी है, ये गाय खरीदी। तो इन्होंने खुद अपने ऊपर सख्तियाँ की है, सख्तियाँ खुद नाफिज की। तो बहरहाल अब जब इन पर सख्तियाँ थी, हमने कहा ए मौला अच्छा ये सारी चीज़ें अल्लाह हमको सिखा रहा है, मांगना अल्लाह हमें सिखा रहा है। तो अब ये तो ऐसे ही हो गया कि जैसे आपको नौकरी यानी कि कोई डिपार्टमेंट जो है या कोई कंपनी जो है वो आपको ये कह रहे कि आप इस तरह की यानी अर्जी लिख कर ले आओ, आपको नौकरी मिल जाएगी। तो इस तरह लिख कर लाना, आपको फार्मा दे दिया, तो गोया कि कंपनी आपको नौकरी देना चाहती है, इसीलिए आपको कह रही है कि ऐसा लिख कर ले आओ तो आपको मिल जाएगी। अल्लाह फरमाता है मैं तो देना चाहता हूँ बस तू ऐसे मांगा कर, मैं तो देना चाहता हूँ बस तू ऐसे मांगा कर। अब ये मांगने में दुआएं जो है ना, दुआएं तीन तरह की दुआएं हैं। एक तो वो जो अल्लाह ने हमको सिखा, बल्कि चार तरह की देख लें, चार तरह की है। एक तो वो दुआ जो अल्लाह ने कुरान में हमें सिखाई है कि तुम ऐसे मांगो, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, या इस तरह की ये जो है रब्बना ला तो आखिदना इन नसीना अव अख्ताना, तो ये रब ने हमें सिखाई है। ये दूसरी टाइप है वो दुआएं कि जो अल्लाह के रसूल ने की और हमें सिखाई कि ऐसे दुआ किया करो, तो ये दूसरी है जो रसूलुल्लाह ने हमें सिखाई, हदीसों में आई। तीसरी वो है जो अगले अंबिया इकराम ने मांगी थी, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम, हत इब्राहिम और इस्माइल ने मांगी थी, तो वो भी हमें यहाँ कुरान में बता दी गई। तो ये अगले तीसरी किस्म वो जो अगले अंबिया इकराम ने मांगी थी, और चौथी वो जो हम मांगते हैं, चौथी वो जो हम मांग दिया, अल्लाह रहम फरमा, अल्लाह तो ऐसा कर वैसा कर, अल्लाह ऐसा कर, या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूलुल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, या जो भी यानी हम जितनी भी मांगते हैं अपनी लैंग्वेज में जो भी मांगते हैं, बंदा बहुत कुछ मांगता है ना, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो बहरहाल ये जो हम मांगते हैं ये चौथी टाइप है, इनमें सबसे अफजल दुआ का तरीका वो है जो अल्लाह ने कुरान में हमें सिखाया कि बंदा ऐसे मांगा कर। एक नंबर पर ये दुआएं हैं जो अल्लाह ने कुरान में हमको हुक्म दिया कि बंदे ऐसे मांग, और दूसरी वो जो अल्लाह के रसूल ने हमें सिखाई है, फिर तीसरे नंबर पर वो जो अगले अंबिया इकराम से हैं, और फिर चौथी वो जो हम मांगते हैं। लेकिन सबसे अफजल दुआ वो है जो कुरान ने हमें सिखाई कि ऐसे दुआ किया करो। और वैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अल्लाह के रसूल फरमाते सबसे बेस्ट
सबसे बेस्ट जो सब कुछ मिल जाए वो दुआ क्या है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, ये सबसे बेस्ट दुआ है, सबसे बेहतरीन दुआ है। तो बहरहाल, और ये मांगने वालों की दुआएं हमें मांगना चाहिए, अल्लाह की बारगाह में हमें मांगना चाहिए, उसे हमारा मांगना पसंद है। और रब हमें दुआएं सिखा कर ये बताता है कि बंदे मैं तो देना चाहता हूँ, बस तू मांग ले, तू मांग, मैं देने के लिए तैयार हूँ। रब आगे इरशाद फरमाता है, रब्बना वला तुहम्मिलना माला ताकत लना भी, और ए अल्लाह तू हमें उन चीज़ों का भी मुकल्लफ मत बना, हम पर वो बोझ भी मत डाल जिसकी हमें ताकत ना हो, जिसकी हमें ताकत ना हो वो बोझ भी हम पर मत डाल, यानी कि हमारे अंदर जिसकी बर्दाश्त ना हो, हमारे नाम दरवाज़ों पर लिख दिए जाएं दुनिया में चाहे आखिरत में, सबके सामने हमारी रुसवाई हो, मौला ऐसा मत करना, हमें छुपा लेना, कब्र के अजाब हमसे बर्दाश्त नहीं होंगे, अल्लाह बचा लेना, दुनिया में है ना दूसरों के आगे हम भीख मांगे, अल्लाह हमसे नहीं हो पाएगा, हमें बचा लेना, हमें बचा लेना, हमें महफूज रखना, हमारे अंदर वो ताकत नहीं है। अल्लाह हम जो टूटी फूटी, हम तेरी इबादत का हक अदा नहीं कर सकते, तो अल्लाह फिर क़यामत में हमसे ये सवाल मत करना कि मेरी इबादत का जैसा हक था वैसा अदा क्यों नहीं किया, अल्लाह जो टूटी फूटी लेकर आए वही कबूल कर लेना, जो टूटी फूटी लाए मौला हमें वही तू कबूल कर लेना, है ना। तो ये रब हमें सिखा रहा है कि ऐसे दुआ किया करो, और हम पर वो बोझ ना डाल कि जिसकी हमें ताकत ना हो। अब आगे रब फरमाता है, अब ये कहा करो, ये सारी यानी आजिज़ी इनके सारी पेश कर दी, अब ये कहो वाफू अन्ना वग़फिर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन। ऐ अल्लाह वाफू अन्ना, ऐ अल्लाह हमें माफ़ कर दे, ऐ अल्लाह हमें माफ़ कर दे, किस चीज़ की माफ़ी, भाई गुनाहों से माफ़ी, जो ख़ताएँ हो गई लग्जिशात हो गई उससे माफ़ी, हमने जो भी इस तरह के बुरे काम किए हों, अल्लाह तो हमें माफ़ कर दे, वाफ़ू अन्ना हमें माफ़ कर दे, अफ़ू फरमा, है ना, हाँ माफ़ फरमा, वग़फिर लना और हमारी मग़फ़िरत फरमा दे, बख्शिश फरमा दे, वरहमना और हम पर रहम फरमा, हम पर रहम फरमा। कहते हैं बाज़ उलमा ने इसके बहुत से मानी बयान किए, मैं एक माना बयान करता हूँ, वाफ़ू अन्ना का ताल्लुक़ जो है वो इससे है कि अल्लाह तू हमें यानी कि अजाब कब्र से महफूज फरमा, यानी अजाब से महफूज फरमा, चाहे अजाब कब्र हो चाहे आखिरत का अजाब हो, हमारे गुनाहों पर तू हमें अजाब से महफूज फरमा, माफ़ू अन्ना माफ़ फरमा दे, हमें अजाब मत देना, वग़फिर लना अजाब तो मत देना लेकिन ए मौला छुपा भी लेना, ऐसा ना हो कि पहले तो खोल दिया, हाँ तूने ऐसे ऐसे काम किए, ये गुनाह किए वो गुनाह किए, फिर कहा ठीक है चल माफ़ किया, नहीं ऐसी माफ़ी नहीं, ए मौला अजाब से भी बचाना और साथ ही साथ गुनाहों को छुपा भी लेना, वग़फिर लना किसी पर खुलने मत देना, वग़फिर लना हमारे हमें छुपा लेना, माफ़ कर देना, मग़फ़िरत फरमा, मग़फ़िरत का माना ही छुपाना आता है, बख्शिश फरमाना, वरहमना और हम पर रहम फरमा, कहते रहम इस माना कर फरमा कि ए मौला जो हमने गुनाह भी किए ना उसे भी नेकियों में बदल देना, हमने गुनाह किए हों तू उन्हें उन सैयाद को हसनात बना देना, और फिर हम इस शान से जाएं कि हमारे नामाए आमाल में कोई गुनाह हो ही नहीं, नेकियां ही नेकियां हो और हम इस शान से जन्नत में दाखिल हो जाएं। अंत मौलाना, ए मौला तू ही तो हमारा वाली है, तू ही हमारा वाली है, तू ही मददगार है, फंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, तो काफिरों पर हमें हमारी मदद फरमा, कौम काफिरीन पर हमारी मदद फरमा, हम उनके मुकाबले में हम बहुत कमज़ोर हैं, मौला तू ही मदद फरमाने वाला, तू ही वाली है, और जब तक तेरा साथ और तेरी मदद होगी हम किसी पर भी नुसरत हासिल कर सकते हैं, फतह हासिल कर सकते हैं, हम किसी का भी मुकाबला कर सकते हैं। और सिर्फ ये कौम काफिरीन आप सिर्फ यही कुफार ना समझें, हमारा नफ्स भी तो कौम काफिरीन में से हैं, ये शैतान भी कौम काफिरीन में से हैं जो हमें वसवसे डालता है, अल्लाह तो हमारे नफ्स से भी, हमारे नफ्स के ख़िलाफ़ भी हमारी मदद फरमा, शयातीन के ख़िलाफ़ भी हमारी मदद फरमा और इनके ख़िलाफ़ भी हमारी मदद फरमाना। अल्लाह तबारक व तआला हमें जो है कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। ये सूरह बकरा पर जो है 286 आयतें यहाँ पर मुकम्मल हुई, इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते से सूरह आले इमरान शुरू होगी, हम उसे इब्तिदा करेंगे, शुरुआत करेंगे इंशाअल्लाह सूरह आले इमरान। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह बकरा 12 साल में ख़त्म फरमाई थी, 12 साल में, यानी 12 साल में ख़त्म फरमाई का मतलब याद तो उनको पहले ही हो गई थी, पढ़ना और याद करना वो तो पहले ही हो गया था, लेकिन 12 साल में ख़त्म करने का मतलब है कि उन्होंने एक यानी फिर शुरू किया पढ़ना कि चलो अब मैं कुरान पढ़ूँ, कि इसे अब पढ़ने के हक
अदा करने के तौर पर पढ़ा जाए कि अब पढ़ना शुरू किया तो अलहम्दो अलहम्दो तमाम तारीफ़ अलिफ लाम ऐसा है और इस तारीफ़ में क्या क्या चीज़ें आएंगी क्या होगी अल्लाह लिल्लाह तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए। एक बुज़ुर्ग का वाक़या बताऊँ है ना, ये एक बात याद आई, तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है ना हम ये कहते हैं, लेकिन हम बहुत सों की तारीफ़ करते हैं, लेकिन ये बहुत सों की भी तारीफ़ अल्लाह ही की तारीफ़ है, हर पॉइंट पर आखिर पॉइंट जो है वो अल्लाह तक पहुँचता है। एक बुज़ुर्ग थे, उनका हाल ये था कि वो हर चीज़ में सामने वाले से अल्लाह बुलवा लिया करते थे, अल्लाह बुलवा लिया करते थे। मिसाल के तौर पर वो मिठाई यानी कि किसी ने लाकर पेश की या मिठाई की दुकान थी तो पेश कर दी, यानी वो गुजर रहे हैं बाज़ार से तो वो हलवाई जो कहता हुजूर ज़रा सा चखें है ना टेस्ट करें, तो वो यानी उसे लेते खाते थोड़ा सा खाते बाकी वापस कर देते, थोड़ा सा चखते माशाल्लाह आहा हा क्या मीठा है, ये इतना मीठा कैसे होता है। कहा हज़रत इसमें चाशनी या यानी कि चाशनी डाली जाती है या शक्कर डाली जाती है। अच्छा चाशनी कैसे बनती है, कहो शक्कर से बनाई जाती है। अच्छा शक्कर कहाँ से बनती है, कहो वो गन्ने के रस से बनती है। अच्छा तो ये गन्ना कहाँ से आता है, कहो वो ज़मीन से उगता है, तो गन्ने में मिठास कौन पैदा करता है, अल्लाह अल्लाह पैदा फरमाता है हर चीज़ में। वो हर चीज़ ले जाकर कि भाई ये क्या कैसे होता है वे कैसा होता है आखिर में अल्लाह, तो तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। अगर आप यानी अगर किसी ने मिसाल के तौर पर ताजमहल बनाया ना, तो शाहजहाँ ने बनाने वाले के हाथ काट दिए थे ना, बेवकूफ़ था शाहजहाँ जो उसने हाथ बनाने वाले के काटे है ना, उसे तो उसे मालामाल करना चाहिए था, इसलिए कि वो बनाने वाले की उसमें कोई कारीगरी नहीं थी, कारीगरी तो उस खालिक की थी जिसने उसके दिमाग में ये नक्शा डाला था, ये जहन में डाला था। तो ये अल्लाह की कारीगरी है, अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी खूबसूरत कायनात बनाई है तो फिर वही लोगों के दिलों में और उनके दिमागों में भी ये सारे आइडियाज़ डालता है कि ऐसा बना सकते हो ऐसा बना सकते हो, तो तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए। हज़रत उमर ने ये 12 साल में इस तरह ख़त्म की कि उसमें गौर व फिक्र करते, एक एक आयत पर सोचते, अहकामात निकालते, उसमें इबरत हासिल करते, इस तरह आपने 12 साल में सूरह बकरा ख़त्म फरमाई, और जब ख़त्म फरमाई तो फिर आपने जो है जानवर ज़बह करके लोगों में दावत भी की थी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह हमें भी यानी कि तौफीक दे, इंशाअल्लाह हम भी इस पर आइंदा हफ्ते दावत आप सब की, मेरी तरफ़ से दावत इंशाअल्लाह आप सब की, ये हमारे जो आते हैं उन्हीं के लिए दावत, ये दावत आम नहीं है कि आप सारा नौ सारी टूट पड़े, हाँ जो हमारे तफसीर के लोग हैं हाँ इन्हीं के लिए इंशाअल्लाह हमारी तरफ से दावत होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम पर खैर फरमाए। वाखिर दावना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।